हिंदुस्तान की जन्नत कश्मीर, जहाँ जाने का प्लान तो सब करते हैं, लेकिन बहुत से लोगों को ये नहीं पता कि यहाँ घूमना कहाँ है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा 5 ऐसे फेमस प्लेसेस। अगर आप कश्मीर आए तो इनको बिल्कुल भी मिस ना करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। सबसे पहले आपको सैर करवाते हैं मिनी स्विट्जरलैंड सोनमर्ग की, जहाँ की वादियाँ और घाटियाँ बहुत खूबसूरत है और यहीं पे शूट हुआ था बजरंगी भाईजान का क्लाइमैक्स भी। फिर बात करते हैं गुरेज वैली की। यह बहुत सीक्रेट और फेमस प्लेस है, जहाँ जाके आपको पिरामिड जैसे दिखने वाले माउंटेन हब्बा खातून को देखकर हैरान और मंत्रमुग्ध हो जाएंगे। नेक्स्ट अहरबाल, कश्मीर का नाइग्रा फॉल भी इसी को बोला जाता है, जहाँ जाके आपको पानी की गूंज बहुत दूर दूर तक सुनाई देंगी। नेक्स्ट गुलमर्ग, जो कि बहुत फेमस है यहाँ का, जहाँ जाके आप दुनिया का दूसरा सबसे लंबा और सबसे ऊंचा रोपवे का मजा ले सकते हैं। नेक्स्ट दूध पाथरी, इसे ही वैली ऑफ मिल्क भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ से गुजरने वाली रिवर का पानी देखोगे तो दूध से भी ज्यादा सफेद दिखाई देगा। लास्ट पहलगांव, यहाँ की पहाड़ियाँ वर्ल्ड फेमस है और अमरनाथ का एक रास्ता यहीं से शुरू